हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू ज्ञानमंजरी विद्यापीठ ऑनलाइन एजुकेशन। आई एम अभिषेक गोस्वामी। आई होप दैट यू ऑल आर फाइन एंड सेफ एट योर होम। सो इन द लास्ट लेक्चर वी हैव कंप्लीटेड अवर लेसन नंबर वन, एंड इन द लेसन नंबर वन वी हैव डिस्कस अबाउट द एक्सपांशन ऑफ कंपनीज रूल इन इंडिया। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इन दिस लेसन वी हैव डिस्कस अबाउट discovery of new sea route from Europe to India. So you must remember Vasco da Gama was discovered new sea route from Europe to India. Then you must remember Bartholomew Dias discovered the Cape of Good Hope in Africa continent. Then we have also discussed about the arrival of Europeans to India. So you must remember Portuguese were first came to India, Portuguese first people थे जो हमारे India में आए थे। then you must remember the sequence of the arrival of Europeans to India. so first is Portuguese, then second people were Dutch people, then third people were Danish people, fourth people were English people, and fifth people were French people. so you must remember this sequence. then we have also discussed about the expansion of companies rule in India. so in the expansion we have discussed about regulating act 1773. so according to regulating act 1773, Warren Hastings became first governor general of India. then we have also discussed about subsidiary alliance system was introduced by governor general Wellesley. you must remember terms and conditions of the subsidiary alliance system. then we have also discussed about the governor general Dalhousie. so you must remember Dalhousie was introduced policy of annexation. then in the last we have discussed about economic impact of companies rule and social impact of companies rule in our India. so you must remember all these points. and in the today's lecture from the today's lecture we will start our lesson number 2, and our lesson number 2 is about World War number 1 and Russian Revolution. so let's get start the topic. okay, so let's start our lesson number 2. so first of all, lesson name is First World War and Russian Revolution. so in this chapter we will discuss about the First World War and Russian Revolution. so in this lesson we will discuss about the First World War and Russian Revolution. in the last unit we have discussed about arrival of Europeans to India. so we have also discussed about the expansion of British rule in India. so last unit में हमने देखा था कि British का expansion हमारे India में हो रहा था। कई सारे रीजन थे, कई सारे स्टेट थे, वहाँ पर ब्रिटिश का रूल हमें देखने को मिल रहा था, और उसमें काफ़ी सारी इवेंट उसमें काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। लाइक हमने देखा बैटल ऑफ प्लासी, बैटल ऑफ बक्सर, ये दोनों वॉर ऐसी थी जिससे क्या हुआ, कंपनी का रूल धीरे धीरे आगे बढ़ने लगा। देन सब्सिडरी अलायंस सिस्टम, यू मस्ट रिमेंबर दिस सिस्टम बिकॉज आफ्टर दिस सिस्टम company got many region of India. then हम बात करें policy of annexation, इससे भी Dalhousie ने कई सारे state को British rule के under मिला लिया था। so इस chapter में हम first world war and Russian revolution के बारे में पढ़ने वाले हैं। so European धीरे धीरे India आने लगे थे, हमने देखा French people, फिर हमने देखा डच, डैनिश, इंग्लिश पीपल और पोर्टुगीज, ये हमारे इंडिया में ऑलरेडी एक बार आ चुके थे। देन कई सारे दूसरे पीपल थे लाइक स्पेनिश पीपल थे, इटालियन पीपल थे, ये सभी हमारे इंडिया में और हमारे आसपास के जो एशियन कंट्री है वहाँ पर रूल करना चाहते थे। सो इसीलिए यूरोपियन कंट्री में एक दूसरे के बीच में काफ़ी सारी कंपटीशन हमें देखने को मिलती है। सो यही कंपटीशन रीज़न बनी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का और
रशियन रिवॉल्यूशन भी काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ये सभी टॉपिक के बारे में हम इस लेसन में पढ़ने वाले हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, द यर्निंग ऑफ वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज फॉर एक्सपांशन ऑफ द एम्पायर एंड एक्वायर न्यू टेरिटरीज रिजल्टेड इन दीज कंट्रीज गोइंग टू एशिया एंड अफ्रीका। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ यर्निंग? यर्निंग इज सिमिलर टू एंथुजियाज्म। हम कहते हैं एंथुजियाज्म का मीनिंग क्या होता है? उत्साह। वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज काफ़ी उत्सुक थे, काफ़ी एक्साइटेड थे कि हम एशियन और अफ्रीकन कंट्री में हमारा एक्सपांशन करेंगे। हमारा एम्पायर है, हमारा रूल है, उसको हम एक्सपांड करेंगे। सो इसीलिए फॉर द एक्वायर न्यू टेरिटरीज रिजल्टेड इन दिस कंट्रीज गोइंग टू एशिया एंड अफ्रीका। और इसीलिए इस वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज एशिया और अफ्रीका की ओर आगे बढ़ने लगे। देन दस दे एस्टैब्लिश्ड देयर कॉलोनीज एंड एक्सपांडेड देयर रूल। और इसी के कारण हम देख सकते हैं कि धीरे धीरे सभी यूरोपियन कंट्रीज ने एशियन और अफ्रीकन कंट्री पे अपना रूल है वो एस्टैब्लिश भी किया था और अपना रूल है उसको एक्सपांड भी किया था। देन कंसिक्वेंटली दिस अरोज अ कॉम्पिटिशन बिटवीन यूरोपियन नेशंस टू एस्टैब्लिश कॉलोनीज। इसी के कारण धीरे धीरे यूरोपियन कंट्रीज के बीच में काफ़ी कंपटीशन बढ़ गई थी क्योंकि सभी को एशियन और अफ्रीकन कंट्री पे अपना रूल बढ़ाना था। एंड इन द लास्ट लेसन, हमने लेसन नंबर 1 में भी देखा, कर्नाटका वॉर हुई थी फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी एंड ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में। एंड द रिजल्ट ऑफ कर्नाटका वॉर हमने देखा, फ्रेंच लॉस्ट इन द कर्नाटका वॉर। देन हमने देखा काफ़ी संघर्ष हो रहा था ब्रिटिश का विद द अदर यूरोपियन कंट्री, लाइक डच के साथ काफ़ी सारी वॉर हुई, डेनिश के साथ भी काफ़ी सारी वॉर हुई, फ्रेंच पीपल के साथ, पोर्टुगीज पीपल के साथ। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यूरोपियन कंट्रीज के बीच में काफ़ी कंपटीशन देखने को मिल रही थी क्योंकि सबको क्या करना था? टू एस्टैब्लिश कॉलोनीज। सभी कंट्रीज को एशिया और अफ्रीकन कंट्री में कॉलोनी एस्टैब्लिश करनी थी। देन दिस ग्रीड फॉर कॉलोनाइजेशन अमोंग वेस्टर्न यूरोपियन नेशंस कॉस्ट इकोनॉमिक, सोशल एंड कल्चरल रूइन ऑफ एशियन एंड अफ्रीकन कंट्रीज। ग्रीड फॉर कॉलोनाइजेशन, कॉलोनाइजेशन मीन्स अपनी कॉलोनी होनी चाहिए अदर कंट्री में, अपना एरिया आगे बढ़ना चाहिए। सो ग्रीड फॉर कॉलोनाइजेशन, ग्रीड मीन्स लोभ। ब्रिटिश पीपल, यूरोपियन पीपल ये क्या चाहते थे कि अपना एक्सपांशन हो। सो ऐसी ग्रीड रखते थे, ऐसा एम रखते थे यूरोपियन कंट्रीज के पीपल। और इसी के कारण एशियन और अफ्रीकन कंट्रीज में क्या हमें देखने को मिला? इकोनॉमिक, सोशल एंड कल्चरल रूइन। रूइन मीन्स उसकी जो सिचुएशन है वो काफ़ी पुअर बन गई थी। सो दिस ग्रीड फॉर कॉलोनाइजेशन अमोंग द वेस्टर्न यूरोपियन नेशंस कॉज्ड द इकोनॉमिक, सोशल एंड कल्चरल रूइन ऑफ द एशियन एंड अफ्रीकन कंट्रीज। देन द रिजल्ट ऑफ दिस ऑन वर्ल्ड पॉलिटिक्स वॉज सच दैट टाइम द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर बोल्शेविक रिवॉल्यूशन टूक प्लेस। और इसी के कारण हमने देखा यूरोपियन नेशंस में काफ़ी सारी कंपटीशन थी और एशियन एंड अफ्रीकन कंट्रीज भी काफ़ी पुअर बन गए थे, काफ़ी अनएम्प्लॉयमेंट हमें देखने को मिल रही थी। और इसी के कारण इसका रिजल्ट ये आया कि वर्ल्ड पॉलिटिक्स में हमें काफ़ी बदलाव देखने को मिले और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड बोल्शेविक रिवॉल्यूशन भी हमें देखने को मिली थी। सो डियर स्टूडेंट्स, लेट्स स्टडी अबाउट दिस इन डिटेल। सो वेस्टर्न नेक्स्ट टॉपिक इज वेस्टर्न यूरोप एंड कॉलोनाइलिज्म इन एशिया एंड अफ्रीका। सो हमने देखा कि एशिया एंड अफ्रीका कंट्री में यूरोपियन पीपल थे वो अपनी कॉलोनी एस्टैब्लिश करना चाहते थे। सो
ये टाइम के दौरान क्या क्या कंडीशन थी इन द वेस्टर्न यूरोप एंड एशिया एंड अफ्रीका में क्या क्या हो रहा था उसके बारे में हम अब डिस्कस करने वाले हैं। सो द वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज वॉन्टेड टू एक्सपांड देयर एम्पायर इन एशिया एंड अफ्रीका। हमने देखा ग्रीड फॉर कॉलोनाइजेशन, यूरोपियन कंट्री की ग्रीड थी, यूरोपियन कंट्री की वॉन्ट थी कि ये क्या करने वाले थे, अपना एम्पायर एशिया एंड अफ्रीका में एक्सपांड करना चाहते थे। देन देयर ग्रीड फॉर कॉलोनाइजेशन डिड नॉट स्पेयर इवन देयर नेबरिंग कंट्रीज। कुछ ऐसे ऐसे यूरोपियन कंट्री थे जो इसमें नहीं मानते थे कि वे कंट्री को एक्सपांशन नहीं करना था इन द एशियन एंड अफ्रीकन कंट्री। सो इसी के कारण धीरे धीरे ये कंट्री में भी ऐसी ग्रीड होने लगी कि हम भी अपना रूल एक्सपांड करें, हम भी अपना एरिया आगे बढ़ाएं। सो देयर ग्रीड फॉर कॉलोनाइजेशन डिड नॉट स्पेयर इवन देयर नेबरिंग कंट्रीज। और इसी के कारण जो नेबरिंग कंट्री थे ये भी वांट करने लगे कि हमें भी हमारा एरिया एक्सपांड करना है। देन स्पेन हैड टेकन कंट्रोल ओवर नेदरलैंड, बेल्जियम एंड लग्जमबर्ग। सो स्पेन ने क्या किया, अपने नेबरिंग कंट्री को अपने कंट्रोल ले लिया। सो स्पेन हैड टेकन कंट्रोल ओवर नेदरलैंड, बेल्जियम एंड लग्जमबर्ग। देन लेटर ऑन सम ऑफ देयर प्रोविंसेस वर कैप्चर्ड बाय फ्रांस। और फ्रांस ने भी नेदरलैंड, बेल्जियम और लग्जमबर्ग के कई सारे प्रोविंस पे कंट्रोल कर लिया था। देन व्हेन द पोर्टुगीज किंग डाइड विदाउट एन हेयर, पोर्टुगल केम अंडर द रूल ऑफ स्पेनिश किंग बिकॉज ऑफ हिज ब्लड रिलेशन। क्या हुआ, एक इवेंट हुई कि पोर्टुगीज किंग थे, उसकी डेथ हुई और उसका कोई बेटा नहीं था, उसका कोई हेयर नहीं था। सो इसी के कारण पोर्टुगल केम अंडर द रूल ऑफ द स्पेनिश किंग बिकॉज ऑफ हिज ब्लड रिलेशन। स्पेनिश किंग थे, उसकी ब्लड रिलेशन थी पोर्टुगीज किंग के साथ, और इसी के कारण जो नया रूल था, जो नया रूलर था वो कौन बना, स्पेनिश किंग बना था क्योंकि उसकी ब्लड रिलेशन थी विद द पोर्टुगीज किंग। सो फॉर 6 डेकेड्स द मोनोपोली ऑफ इस्टेब्लिशिंग कॉलोनीज इन नॉन यूरोपियन कंट्रीज वॉस विथ स्पेन। सो हम कह सकते हैं कि सो फॉर 6 डेकेड्स, डेकेड्स मीन्स 10 ईयर, सो 6 डेकेड्स मीन्स 60 ईयर्स। सो फॉर 60 ईयर द मोनोपोली ऑफ इस्टेब्लिशिंग कॉलोनीज इन नॉन यूरोपियन कंट्रीज वॉज विथ स्पेन। सो पिछले 60 ईयर से एक मोनोपोली चल रही थी। मोनोपोली मीन्स कोई एक ही मार्केट में हो, कोई दूसरा कंट्री उसके साथ कंपटीशन में भी नहीं होगा। सो पिछले 60 ईयर्स से मोनोपोली ऑफ एस्टेब्लिशिंग कॉलोनीज इन नॉन यूरोपियन कंट्रीज वॉज विथ स्पेन। सो पिछले 60 ईयर से जो मोनोपोली थी, जो कॉलोनीज एस्टेब्लिशमेंट जो कर रहे थे इन द नॉन यूरोपियन कंट्री वो स्पेन के साथ थी। मीन्स स्पेन सबसे आगे था इन द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ कॉलोनीज इन नॉन यूरोपियन कंट्रीज। देन सिमिलरली इटाली एंड जर्मन स्टेट्स बिकेम द विक्टिम ऑफ द ग्रीड ऑफ फ्रांस एंड ऑस्ट्रिया। सो हमने पहले देखा कि स्पेन ने नेदरलैंड, बेल्जियम एंड लग्जमबर्ग पे कंट्रोल पा लिया था। देन पोर्टुगीज किंग की डेथ के बाद पोर्टुगल है वो स्पेनिश किंग के रूल के अंडर में आ गया था। इसी तरीके से फ्रांस एंड ऑस्ट्रिया के जो किंग थे उसने क्या किया, इटाली एंड जर्मन स्टेट पे भी कंट्रोल पा लिया था। सो ये एक ग्रीड चल रही थी, ये एक वांट थी यूरोपियन पीपल की कि हमें क्या करना है, अपनी कॉलोनीज को आगे बढ़ाना है, अपने रूल को आगे बढ़ाना है। सो व्हेन द यूरोपियन पावर्स वर टाइटनिंग देयर ग्रिप ओवर द एशियन एंड अफ्रीकन नेशंस, मैनी ऑफ द यूरोपियन नेशंस विच हैड बिकम फ्री फॉलोइंग द फुटस्टेप ऑफ इंग्लैंड मेड मैनी ऑफ द एफ्रो एशियन नेशंस देयर कॉलोनी। सो हमने देखा कि एशियन एंड अफ्रीकन नेशंस पे एक ग्रिप बन गई थी, एक काफ़ी अच्छा रूल बन गया था यूरोपियन पावर्स का। मीन्स
जो एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा था वो कौन कर रहे थे? यूरोपियन पीपल कर रहे थे। सो हम कह सकते हैं कि यूरोपियन पावर की प्रेजेंस हो गई थी इन द एशियन एंड अफ्रीकन नेशंस, एंड फॉलोइंग द फुट स्टेप ऑफ इंग्लैंड मेड मैनी ऑफ द एफ्रो एशियन नेशंस देयर कॉलोनीज। और इंग्लैंड को फॉलो किया क्योंकि इंग्लैंड काफ़ी सक्सेस रहा था इन द इंडिया, इंडिया में उसने काफ़ी अच्छा रूल किया और अपना रूल है उसको एक्सपांड भी किया। तो ये सभी कंट्री क्या कर रहे थे? इंग्लैंड को फॉलो कर रहे थे और धीरे धीरे सभी कंट्री ने एफ्रो एशियन मीन्स अफ्रीका और एशियन कंट्री में अपना कंट्रोल पा लिया था। देन वी विल मूव टू अवर नेक्स्ट टॉपिक। अवर नेक्स्ट टॉपिक इज कॉलोनाइलिज्म इन एशिया। सो आफ्टर स्ट्रेथनिंग इट्स ग्रिप ओवर इंडिया, इंग्लैंड एक्सपांडेड इट्स एम्पायर टू श्रीलंका, म्यांमार, सिंगापुर एंड मलेशिया। सो इंग्लैंड ने हमें देखा कि इंग्लैंड ने हमारे इंडिया में रूल किया और एक्सपांड किया अपने रूल को इन द इंडिया, एंड धीरे धीरे इंग्लैंड श्रीलंका, म्यांमार, सिंगापुर एंड मलेशिया की ओर आगे बढ़ने लगा और वहाँ भी काफ़ी सक्सेसफुल रहा और अपना रूल है उसको एक्सपांड किया। देन इंग्लैंड एंटर्ड चाइना ऑल्सो, और धीरे धीरे इंग्लैंड चाइना पे भी एंटर हुआ था। बट ड्यू टू द ओपियम ट्रेड बिटवीन इंग्लैंड एंड चाइना देयर वेर वॉर्स विच केम टू बी नोन एज ओपियम वॉर्स इन हिस्ट्री। सो इंग्लैंड क्या करता था? चाइना के साथ ओपियम का ट्रेड कर रहा था। सो इंग्लैंड ने क्या किया? वॉर करने का नक्की किया, मीन्स इंग्लैंड और चाइना के बीच में बिटवीन 1839 टू 1842 ओपियम वॉर्स हुई। तो आपको ये भी याद रखना है, ओपियम वॉर्स वॉज बिटवीन इंग्लैंड एंड चाइना। देन चाइना लॉस्ट दिस वॉर एंड देयर बाय लॉस्ट फाइव ऑफ इट्स पोर्ट टू इंग्लैंड, वेयर इंग्लैंड कुड कैरी ऑन दिस ऑन देयर ट्रेड एंड दस एक्सपांडेड देयर एम्पायर। सो ओपियम वॉर का रिजल्ट ये आया कि चाइना की ये वॉर में हार हुई और इसके बाद इंग्लैंड को चाइना के फाइव इंपॉर्टेंट पोर्ट्स पे कंट्रोल मिल गया था। सो इंग्लैंड कुड कैरी ऑन देयर ट्रेड। सो यही पोर्ट से इंग्लैंड आसानी से अपना ट्रेड एक्टिविटी भी कंप्लीट कर सकता था और इंग्लैंड ने धीरे धीरे एक्सेस पा लिया था ओवर चाइना। देन टेकिंग एडवांटेज ऑफ चाइनाज वीकनेस, जापान, रशिया, जर्मनी, फ्रांस, बेल्जियम एंड अमेरिका ऑल्सो एक्वायर्ड ट्रेड एंड पॉलिटिकल राइट्स। सो हम बात करें चाइना की वीकनेस, चाइना के पास काफ़ी वीक आर्मी थी। चाइना कोई भी कंट्री के साथ वॉर नहीं कर सकता था क्योंकि हमने देखा कि ओपियम वॉर में चाइना की हार हुई थी। तो चाइना की वीकनेस का एडवांटेज जापान ने लिया, रशिया, जर्मनी, फ्रांस, बेल्जियम, अमेरिका ये सभी ने उसका एडवांटेज लिया और उसके ट्रेड को एक्वायर कर लिया। देन इनॉर्मस ऑयल रिजर्व्स इन डेजर्ट रीजन ऑफ वेस्ट एशिया अट्रैक्टेड द यूरोपियंस टू एस्टाब्लिश कॉलोनीज देयर। देन हम वेस्ट एशिया की बात करें, वेस्ट एशिया की जो डेजर्ट रीजन थे वहाँ पर काफ़ी सारे ऑयल रिसोर्सेज हमें देखने को मिलते थे। सो यूरोपियंस ने वहाँ पर भी अपनी कॉलोनीज एस्टाब्लिश की थी। देन इंग्लैंड, जर्मनी, रशिया, अमेरिका एस्टाब्लिश्ड ऑयल कंपनीज इन ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरेबिया एंड बहरीन एंड मेड एफर्ट्स टू टेक केयर ऑफ देयर ओन इंटरेस्ट। और इसी के कारण इंग्लैंड, जर्मनी, रशिया एंड अमेरिका ने क्या किया? ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरेबिया, बहरीन जो वेस्ट एशिया और मिडल ईस्ट एशिया के काफ़ी इम्पोर्टेंट कंट्रीज थे वहाँ पर ऑयल कंपनीज एस्टाब्लिश की और अपने जो ओन इंटरेस्ट है उसकी टेक केयर करके काफ़ी सारा ट्रेड किया और काफ़ी सारा बेनिफिट भी मिला उसको ऑयल ट्रेड के बाद। सो दिस इज अबाउट कॉलोनाइलिज्म इन एशिया। सो कॉलोनाइलिज्म में हमने यही देखा कि जो भी कंट्री अपना जो एरिया है वो आगे बढ़ाना चाहता है तो हम उसको कहेंगे कॉलोनाइलिज्म। ये प्रोसेस है जहाँ पर कोई कंट्री
बॉन्ड्स रखती है, ग्रिड रखती है कि हमें अपना एरिया है वो आगे बढ़ना बढ़ाना है, तो हम उसको कहेंगे कोलोनाइलिज्म। और एशिया में कोलोनाइलिज्म काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला। इंग्लैंड ने इंडिया पे कंट्रोल पा लिया था, देन श्रीलंका, म्यांमार, सिंगापुर एंड मलेशिया, ये सभी कंट्री पे अपना कंट्रोल पा लिया था। देन हमने देखा कि चाइना पे भी इंग्लैंड का काफ़ी अच्छा कंट्रोल हो गया था, एंड ओपियम वॉर के बाद चाइना टोटली डिस्ट्रॉय हो गया था इन देयर इकोनॉमी। देन चाइना की वीकनेस से जापान, रशिया, जर्मनी, फ्रांस, बेल्जियम, अमेरिका, ये सभी ने उसका फ़ायदा उठाया। एंड हम बात करें वेस्ट एशिया की, तो वेस्ट एशिया में काफ़ी ऑयल रिजर्व्स हमें देखने को मिल रहे थे, और इसी के कारण यूरोपियंस ने वहाँ पर अपनी कॉलोनीज का एस्टेब्लिशमेंट किया था, और इंग्लैंड, जर्मनी, रशिया, अमेरिका, उसने काफ़ी सारी ऑयल कंपनीज का एस्टेब्लिशमेंट किया था इन द मिडल ईस्ट एशियन कंट्री। सो इन दिस लेक्चर वी हैव स्टार्टेड अवर लेसन नंबर 2, एंड इन दिस लेक्चर वी हैव डिस्कस अबाउट इंट्रोडक्टरी पार्ट ऑफ अवर लेसन नंबर 2। सो वंस अगेन आई रिपीट ऑल द इम्पोर्टेंट पॉइंट्स। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने देखा यर्निंग ऑफ द वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज फॉर एक्सपेंशन ऑफ द एम्पायर एंड एक्वायर न्यू टेरिटरीज रिजल्टेड इन दिस कंट्रीज गोइंग टू एशिया एंड अफ्रीका। सो हमने देखा कि वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज काफ़ी उत्सुक थे, काफ़ी यर्निंग उसके पास थी कि उसको क्या करना था, अपना एम्पायर है उसको एक्सपांड करना था, और इसीलिए ये सभी कंट्रीज एशिया एंड अफ्रीकन कंट्री के ओर आगे बढ़ने लगे थे। देन हमने देखा कि काफ़ी सारी कंपटीशन हुई बिटवीन यूरोपियन नेशंस टू एस्टैब्लिश कॉलोनीज। देन हमने देखा कि इसी के कारण वर्ल्ड पॉलिटिक्स में एक कंपटीशन हो गई, और इसका रिजल्ट ये आया कि हमें दो इम्पोर्टेंट इवेंट हमें देखने को मिली, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड सेकेंड इज बोल्शेविक रिवॉल्यूशन। देन हमने वेस्टर्न यूरोप एंड कोलोनाइलिज्म इन एशिया एंड अफ्रीका के बारे में देखा कि क्या हो रहा था, कि स्पेन ने नेदरलैंड, बेल्जियम एंड लग्जमबर्ग पे कंट्रोल पा लिया था। देन पोर्टुगीज किंग की डेथ के बाद पोर्टुगल अंडर कंट्रोल हो गया था स्पेनिश किंग के अंडर में। देन हमने देखा कि इटली, जर्मन कंट्री, ये भी फ्रांस एंड ऑस्ट्रेलिया के कंट्रोल में आ गया था। देन इंग्लैंड के फुट स्टेप को फॉलो करके काफ़ी सारी कंट्रीज ने एफ्रो एशियन नेशंस में अपनी कॉलोनीज एस्टैब्लिश की थी। देन हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में देखा, कोलोनाइलिज्म इन एशिया के बारे में। सो एशियन कंट्री में काफ़ी इन्फ्लुएंस हमें देखने को मिलता है यूरोपियन कंट्री का। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इंग्लैंड ने कंट्रोल पाया था ओवर इंडिया, श्रीलंका, म्यांमार, सिंगापुर एंड मलेशिया पे। देन चाइना के साथ इंग्लैंड की ओपियम वॉर हुई थी, एंड रिजल्ट ऑफ ओपियम वॉर वॉज चाइना लॉस्ट इन द वॉर। देन हमने देखा कि चाइना की वीकनेस का फ़ायदा उठाया जापान, रशिया, जर्मनी, फ्रांस, बेल्जियम एंड अमेरिकन कंट्रीज ने। देन हम वेस्ट एशिया की बात करें, तो वेस्ट एशिया में हमें ज़्यादातर डेजर्ट रीजन देखने को मिलता है, और डेजर्ट रीजन में ऑयल रिसोर्सेज काफ़ी ज़्यादा होते हैं। सो यूरोपियन कंट्रीज ने वहाँ पर भी अपनी कॉलोनीज एस्टैब्लिश की। सो इंग्लैंड, जर्मनी, रशिया एंड अमेरिका एस्टैब्लिश्ड ऑयल कंपनीज इन ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरेबिया एंड बहरीन, एंड दिस ऑल कंट्रीज आर बिलोंग मिडल ईस्ट एशियन कंट्री। सो हमने अब तक ये देखा कि 18th सेंचुरी में काफ़ी सारी इवेंट हुई थी, और एक वर्ड काफ़ी फेमस हुआ था, कोलोनाइलिज्म। और हमने कोलोनाइलिज्म का मीनिंग भी देखा कि कोलोनाइलिज्म मीन्स क्या होता है, जो भी कंट्री वो अपना एरिया बढ़ाना चाहता है, अपना रूल बढ़ाना चाहता है अदर कंट्री में, उसको हम कहेंगे कोलोनाइलिज्म। यहाँ पर हमने एक वर्ड और भी देखा, कॉलोनी। सो कॉलोनी मीन्स क्या होता है, अपना कोई ट्रेड सेंटर या फिर अपना छोटा सा एरिया कोई दूसरे कंट्री में होना। सो कोलोनाइलिज्म में हमने यही देखा कि यूरोपियन कंट्रीज क्या कर रहे थे, एशियन और अफ्रीकन कंट्री के ऊपर कंट्रोल पाना चाहते थे, और इसीलिए काफ़ी सारी कॉलोनीज का
डेवलपमेंट किया था यूरोपियन कंट्री ने ओवर एशिया एंड अफ्रीकन कंट्रीज। सो दिस नाउ दिस इज एंड ऑफ द टुडेज लेक्चर। आई होप यू अंडरस्टूड वेरी वेल अबाउट ऑल दिस पॉइंट, ऑल द टॉपिक्स। एंड इफ यू हैव एनी डाउट रिगार्डिंग दिस टॉपिक्स, यू कैन आस्क मी एनी टाइम। अगर आपको कोई भी डाउट हो और आपको कोई एक्स्ट्रा नॉलेज की भी ज़रूरत हो तो आप मेरा कॉन्टैक्ट कभी भी कर सकते हो, क्योंकि ये एक काफ़ी इम्पोर्टेंट इवेंट है। ये सभी मीन्स द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड रशियन रिवॉल्यूशन, बोल्शेविक रिवॉल्यूशन, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट है और आप सभी को इसमें इंटरेस्ट लाना होगा, क्योंकि ये थोड़ा बोरिंग पॉइंट भी है, क्योंकि वर्ल्ड हिस्ट्री काफ़ी लॉन्ग है, इसमें काफ़ी कंट्रीज शामिल होते हैं। सो आप सभी को इसमें इंटरेस्ट लाना होगा, और कोई भी डाउट हो, कोई एक्स्ट्रा नॉलेज की ज़रूरत हो, आप मेरा कॉन्टेक्ट कभी भी कर सकते हो। सो नाउ दिस इज एंड ऑफ दिस वीडियोज, एंड ऑफ दिस टुडेज लेक्चर। इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस अबाउट कोलोनाइलिज्म इन द अफ्रीका, एंड वी विल स्टार्ट द पॉइंट्स ऑफ द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। तब तक के लिए स्टे होम, स्टे सेफ। थैंक यू।